ऑब्जेक्टिव इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल, जो कि आपको अमेजन पे मिल जाएगी। इसमें ये सारे चैप्टर्स हैं जितने भी हैं, और इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं इसमें, और फिर उसके बाद थ्योरेटिकल क्वेश्चन और आंसर हैं। तो अगर ये बुक आपको परचेज करनी हो तो आप इसको अमेजन से परचेज कर सकते हैं। थैंक यू।